आज मैं आपको पहली सर्विसिंग के बाद गाड़ी की जो साउंड चेंजेस होती है थोड़ी बहुत, वो आपको सुना के दिखाऊंगा। देखिए बिना एक्सीलेटर की कैसी आवाज़ आती है, मतलब थोड़ा भी मैंने एक्सीलेटर टर्न नहीं किया, सिर्फ सिंपल छोड़ रखा है। एक चीज़ मैं बता देता हूँ, जो रॉयल एनफील्ड की जो थंब वाली ट्यून होती है साइलेंसर की, वो एक्चुअली बहुत अच्छी रहती है, वो ज़रूरी है। मुझे इसलिए लगा क्योंकि रॉयल एनफील्ड की बेसिकली बहुत सारे छोटे छोटे इश्यूज़ हैं, जैसे कहीं स्क्रू उसकी ढीली पड़ जाती है, साउंड नॉक नॉक साउंड होती रहती है, टिक टक साउंड होती रहती है। तो इस गाड़ी में इंजन की भी अलग सी एक बड़ी सी साउंड रहती है जो बहुत एनोइंग होती है। तो उसके लिए क्या है, अगर वो थंब साउंड है आपको साइलेंसर, तो वो साउंड ही इतनी बड़ी है, कितनी प्यारी है, तो आपकी छोटी छोटी दूसरी साउंड आवाज़ की पता नहीं चलती। उसके लिए गाड़ी थोड़ी आपको अच्छी लगती है। अगर आप साइलेंसर नहीं लगाते हैं तो ये नॉर्मल जो साउंड रहेगी उसमें आप चलाते टाइम आप थोड़ी इरिटेट हो जाएंगे, क्योंकि आपको लगने लगेगा कि यार ये साउंड बहुत बकवास है।